हेलो एवरीवन, वेलकम टू फोन बीट्स। तो दोस्तों ये हमारे पास Vivo V40e और गाइज इस फ़ोन के अंदर आपको टच साउंड जो इनेबल करना है तो आप कैसे कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे हम डिस्प्ले पे टच करते हो और जो साउंड आती है वो साउंड आपको इनेबल करना है तो आप कैसे कर सकते हो। आज के इस वीडियो में वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना होगा सेटिंग्स पे जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे गाइस यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको वॉल्यूम एडजस्ट करने तो कर सकते हो, अलार्म का, नोटिफिकेशंस का, रिंगटोन, मीडिया वगैरह, यहाँ से वॉल्यूम एडजस्ट करने तो कर सकते हो। फिर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे वो सारे कंट्रोल आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि टच साउंड यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे इसको हम इनेबल कर देंगे तो टच साउंड हमारा जो इनेबल हो चुका है। यहाँ से हम सारे वॉल्यूम जो प्लस कर देते हैं तो टच साउंड सुन सकते हो आप। डिस्प्ले पे कहीं पे भी आप टच करोगे तो साउंड आएगा कुछ इस तरीके से। तो ऐसे इस फ़ोन के अंदर जो आप टच साउंड इनेबल कर सकते हो। तो एपीके की आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। थैंक यू सो मच। बाय बाय फ्रेंड्स।